सो ही गाइस वेल स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल बीटेक यूट्यूबर पर। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 4558 ऑपरेशनल एम्पलीफायर के बारे में, जहां पर हम जो है इस ऑपरेशनल आईसी के बारे में जानेंगे कि किस तरीके से जो है ये आईसी यहां पर काम करती है, किस तरीके से इसके जो सर्किट्स हैं वो डिज़ाइन करे जाते हैं। क्योंकि गाइस आपने जो है हर एम्पलीफायर में इस आईसी का यूज़ यहाँ पर देखा होगा, क्योंकि ये आईसी कॉमनली हर एम्पलीफायर के प्री एम्पलीफायर सेक्शन में यूज़ होती है और साथ ही यहाँ पर जो एम्पलीफायर सेक्शन होता है उसमें भी यहाँ पर 35 वाट से लेकर 25 वाट और वहाँ तक 100 वाट तक भी इस एम्पलीफायर आईसीज़ का यहाँ पर यूज़ होता है अलग केस में। क्योंकि ये तो 4558 एक प्री एम्पलीफायर आईसी है, लेकिन आपने देखा होगा 2030 आईसी और हमारा जो 7294 का आईसी होता है वो सारा ऑपरेशनल एम्पलीफायर के अंतर्गत आता है। और सारा कुछ जो है यहाँ पर आजकल विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक सर्किटों में इनका यूज़ यहाँ पर हो रहा है। तो किस तरीके से ये आईसी काम करती है और क्या इसके जो है यहाँ पर बेनिफिट होते हैं, क्यों इस आईसी का उपयोग इतना ज़्यादा आजकल करा जा रहा है, सारा कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ। और जो भी बंदा मेरे चैनल पर नया है वो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो गाइस फर्स्टली हम बात करते हैं इस आईसी के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अब इसका जो टर्मिनल है आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये एक प्रकार से डुअल इनलाइन पैकेज पे है और यहाँ पर दोनों तरफ चार चार पिन्स यहाँ पर होती हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है एक सैम्बॉल डिज़ाइन यहाँ पर किया गया है, जहाँ पर प्लस और माइनस माउंट किया गया है। प्लस और माइनस यहाँ पर डिनोट किया गया है और जो ये जो पिन है आपकी, जो आउटपुट पिन है वो यहाँ से इसके जो ट्रायंगुलर शेप है वहाँ से निकाल दिया गया है। तो ये जो पिन है यहाँ पर ये कैसे काम कर रही है, तो फर्स्टली बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों का जो केस है। यहाँ पर ओपैम का ये एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर है जहाँ पर डुअल ओपैम लगे हुए हैं। ऐसा नहीं है कि हर आईसी में डुअल ओपैम ही होते हैं, यहाँ पर सिंगल ओपैम भी हो सकता है और यहाँ पर 4 ओपैम भी आईसी में हो सकते हैं। क्योंकि हमारे सर्किट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से आईसीज अलग अलग डिज़ाइन करी जाती हैं। जहाँ हमें ज़्यादा चाहिए तो हम वहाँ पर एक ही आईसी में 4 ओपैम डिज़ाइन करके यूज़ करते हैं। तो वो उसकी सुविधा भी यहाँ पर करी गई है। तो फर्स्टली बात करते हैं इस तरीके से यहाँ पर आईसी का पिन आउट होता है। तो यहाँ पर ले चलता हूँ मैं आपको, आप देख सकते हैं ये TL071 है, यहाँ पर सिंगल ओपैम होता है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर उसी ओपैम की तरह नॉन इन्वर्टिंग और इन्वर्टिंग पिन है। अब ये नॉन इन्वर्टिंग और इन्वर्टिंग पिन क्या होती है, बेसिकली हिंदी में बात करें तो इन्वर्टिंग का मतलब होता है उल्टा और नॉन इन्वर्टिंग का मतलब होता है वह पिन जो उल्टा नहीं होता है। ठीक है, वह इनपुट जो उल्टा नहीं होता। और इन्वर्टिंग इनपुट का मतलब है जो उल्टा हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर केस ये है कि दो अलग अलग इनपुट पिन डिज़ाइन करी गई हैं और साथ में जो है इसको पॉजिटिव और नेगेटिव वोल्टेज दिया जा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि ओपैम को खाली पॉजिटिव और नेगेटिव वोल्टेज पर केवल चलाया जा सकता है, इसको आप जो है एक पॉजिटिव डीसी सप्लाई में भी चला सकते हैं, बट उसका जो है सर्किट अलग तरीके से बनाया जाता है। जनरली जो है इसको पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई पर चलाया जाता है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हो जाता है और इसका आउटपुट यहाँ पर दिया गया है। और ऑफसेट नल का ये मतलब यहाँ पर निकल के आता है, क्योंकि जो ओपैम होता है उसमें इन्वर्टिंग इनपुट पर दिए गए सिग्नल और नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पर दिए गए सिग्नल का जो डिफरेंस होता है, अंतर, मतलब जैसे इन दोनों प्लस और माइनस जो आप देख रहे हैं यहाँ टर्मिनल है, इनपुट टर्मिनल, इन पर जो सिग्नल दिया गया उसका अंतर क्या सिग्नल निकल रहा है, उस अंतर को ही जो है आउटपुट पर एम्पलीफाई किया जाता है, दिया जाता है। तो उस तरीके से जो है यहाँ पर जो डिफरेंस में जो सिग्नल बचता है उसको हम आउटपुट पर निकालते हैं। तो इसी वजह से जो है यहाँ पर दो इनपुट दिए गए हैं, उसका यही मतलब है, दो इनपुट देने का यही अर्थ है। नहीं तो नॉर्मली एक एम्पलीफायर में एक सिंगल इनपुट होता है और उसको एक वोल्टेज दिया जाता है और आउटपुट में हम अपना आउटपुट सिग्नल एम्पलीफायर सिग्नल ले लेते हैं। इतना ही 3 फंडा रहता है यहाँ पे। लेकिन ओपैम में यहाँ पर 2 इनपुट का इस्तेमाल किया गया है इस वजह से। और ऑफसेट नल का काम ये है कि जब एम्पलीफायर में इस ओपैम में कोई भी सिग्नल नहीं दिया जा रहा, उस केस में ये जो है किस तरीके से आउटपुट पर सिग्नल छोड़ता है। अगर ये बिल्कुल नहीं छोड़ता है तो उस केस में जो है एम्पलीफायर सटीक काम करेगा, नहीं तो फर्दर नॉइसेस और वहाँ पर जो है हमिंग वगैरह बनती है। उसको एडजस्ट करने के लिए जो है ऑफसेट नल पिन डिज़ाइन करी गई हैं इस ओपैम में। जनरली आजकल की आईसीज में ऑफसेट नल पिन नहीं आता है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर सिंगल ओपैम है। मैं फर्दर आपको TL072 IP दिखाता हूँ। यहाँ पर जो है डुअल ओपैम होती है 4558 की, जैसे सेम इसका सर्किट यहाँ पर होता है।
अब आप देखेंगे यहाँ पर मेरे को अगर 4 ओप एम्प चाहिए, क्योंकि होता यह है जैसे कि अगर डुअल ओप एम्प का यूज़ जनरली कैसे होता है, क्योंकि हमें जो है जब सर्किट में हम बेस ट्रबल बोर्ड डिज़ाइन कर रहे हैं तो वहाँ पर हमें जो है अगर लेफ़्ट और राइट चैनल को एम्पलीफाई करना है तो यहाँ पर डुअल ओप एम्प की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हम जो है 2 चैनल में वहाँ डील कर रहे हैं, तो इसलिए हम जो है डुअल ओप एम्प का यूज़ करते हैं। और वहीं अगर केस ये रहा कि हमें 2 ओप एम्प से हमने अपना एक बेस का अगर सिग्नल हमने एम्पलीफाई किया, हमें ट्रबल का भी करना है, तो हम यहाँ पर 4 भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यूज़ के अकॉर्डिंग है। हम जनरली जैसे दैनिक जीवन के अगर एग्जांपल ले लें तो हमें कभी 2 व्हीलर की ज़रूरत पड़ती है, कभी 4 व्हीलर की, तो हम उस हिसाब से वहाँ पे अपग्रेड करते हैं चीज़ों को। तो सेम यहाँ पर यही केस है, और यहाँ पर इसलिए जो है 4 ओप एम्प का भी यहाँ पर आईसी बनाया गया है। अब बात करते हैं यहाँ पर ओप एम्प का मेन जो है सर्किट का, क्योंकि यहाँ पर हम वही सीखने के लिए आए हैं कि हमें कैसे जो है ओप एम्प समझना है। तो फर्स्टली बात करते हैं यहाँ पर इनपुट की। यही डिज़ाइन जो है आपको आईसी के अंदर देखने को मिला था, और मैं इसी डिज़ाइन के बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि इस डिज़ाइन के थ्रू जो है ओप एम्प को काफ़ी आसानी से जो है एक्सप्लेन किया जा सकता है, समझाया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ से जो है नॉन इन्वर्टिंग इनपुट हमारा ये प्लस हो जाता है। अब यहाँ पर इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग पिन पर अंतर क्या है, तो पहली बात मैं बता दे रहा हूँ, मैं पहले भी बोला था इस चीज़ को कि ये जो है ये इस पे जो ये जो इनपुट होता है हमारा, इस इनपुट पर दिया गया सिग्नल कभी भी उल्टा नहीं होगा आउटपुट में, इसलिए इसका नाम नॉन इन्वर्टिंग इनपुट रखा गया है। और इस इनपुट पर अगर कोई भी सिग्नल दिया जाता है तो उसका जो सिग्नल है वो आगे पलट कर एम्पलीफाई होगा, मतलब एक तरीके से आउटर फेस हो जाएगा। आउटर फेस भी मैं आके समझा दूंगा आपको। ऐसे तो मैं मतलब जैसे सिग्नल मेरा ऐसे स्टार्ट हो रहा है ऊपर से नीचे की तरफ, तो यहाँ से नीचे की तरफ ऊपर जाएगा मेरा सिग्नल जस्ट अपोजिट हो जाएगा। तो ये बेसिकली यहाँ पर होता है, और ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव सप्लाई हमारी इस तरीके से यहाँ पर हो जाती है, हम यहाँ पर दे देंगे और आउटपुट पर हमारा सिग्नल मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से यहाँ पर ओप एम्प की पिन डिटेल्स हो जाती है। और यहाँ पर बात करेंगे आप इसके गेन की। गेन क्या होता है? गेन सिंपली इनपुट पर जो सिग्नल अप्लाई किया जा रहा है उसका आउटपुट में कितना गुना सिग्नल ज़्यादा मिल रहा है। तो मतलब एक तरीके से ये है कि आउटपुट बाय इनपुट, इसलिए इसका फॉर्मूला बनाया गया है कि आउटपुट जितना बन रहा है उससे जो है इनपुट को डिवाइड कर दिया जाए। सिंपली बात यह है कि कितना गुना यहाँ पर हमारा सिग्नल बढ़ा, तो उसी को गेन से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो बेसिकली यहाँ पर अगर आपने V1 और V2 सिग्नल दिया, ठीक है, V1 और V2 सिग्नल आपने यहाँ पर दिया, तो क्या होगा? सिंपली आपका V1 माइनस V2 जो सिग्नल बनेगा यहाँ से, वो आगे जाएगा, यहाँ पर चला गया, और उस पर गेन जो है वो गुणा हो जाएगा। गेन जो भी होगा हमारा यहाँ पर दिख जाएगा इस तरीके से। मान लो कि बात मेरा सिग्नल 1 निकला है ना, और यहाँ पर मेरा गेन 2 है, तो 1 इंटू 2 हो जाएगा, और यहाँ पर ओवरऑल जो है आउटपुट में 2 वोल्ट सिग्नल आउटपुट होकर निकल जाएगा। कुछ इस तरीके से यहाँ पर गेन होगा। अब बात करते हैं यहाँ पर, देखिए ओप एम्प क्यों यहाँ पर इतना ज़्यादा यूज़ हो रहा है, ये एक मुद्दे की बात है। क्योंकि आपने देखा होगा आपका वेजिटेबल सर्किट ओप एम्प से बना है, आपका एम्पलीफायर सर्किट भी ओप एम्प से बना है। अभी जो जनरली अपना हम 100 वाट की बात करते हैं, 100 वाट का आउटपुट हमें चाहिए, तो हम 7294 आईसी का इस्तेमाल कर लेते हैं, और हमें 25 वाट 50 वाट या फिर ब्रिज मोड में हम 20-30 को लगा के 100 वाट का सबवूफर भी चला लेते हैं। तो कहानी ये है कि वहाँ पर प्री एम्पलीफायर में भी और एम्पलीफायर में, दोनों केस में जो है यहाँ पर इस तरीके से ओप एम्प का यूज़ हो रहा था। उसका एक रीज़न है। देखिए ट्रांजिस्टर जो पहले था उनमें ऐसा होता था कि उनकी बाइसिंग करनी पड़ती थी। मतलब ये जो इस साइड आप देख रहे हैं ना, ये जो है इनपुट सेक्शन, वहाँ पे बेस जो होता था इनपुट, वहाँ पे अपने इनपुट वोल्टेज बेस पे देते हैं, मतलब जो भी इनपुट सिग्नल हमारा होता था, और साथ में उसको इनपुट वोल्टेज भी देना पड़ता था। सप्लाई जो चलने के लिए होती है वो हमारे कलेक्टर पे जाती थी। तो कहानी ये है कि वहाँ पे बाइसिंग की ज़रूरत पड़ती थी, आपको 0.7 0.6 वोल्ट देना पड़ेगा आपको वहाँ पे। लेकिन ओप एम्प को यहाँ पर बाइसिंग नहीं करनी पड़ती है, ओनली हमें जो है इसको इनपुट वोल्टेज देने पड़ते हैं चलने के लिए, वो भी पॉजिटिव नेगेटिव, या फिर हम पॉजिटिव सप्लाई से भी चला सकते हैं। तो इसलिए जो है ओप एम्प यहाँ पर काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पर साबित होता है। और यहाँ पर एक केस और भी है कि आप जब यहाँ पर इसकी इनपुट में 1 वोल्ट दोगे तो ये आपके लिए 1 लाख वोल्ट निकालने का दम रखता है। मतलब इसका जो गेन है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये केस जो है ये मतलब हम जो है अगर हमारी जो इनपुट सप्लाई है वो लिमिटेड है, जैसे कि हमने 15 वोल्ट कर दिया, तो अब वो थोड़ा ना 1 लाख वोल्ट निकाल के देगा, वो ओनली यहाँ पर 15 वोल्ट के अंदर चल के आपको देगा। ठीक है, तो इसी वजह से जो है यहाँ पर ओप एम्प का उपयोग किया गया, क्योंकि यहाँ पर कम से कम एकदम मिनिमम जो वोल्ट होते हैं सिग्नल के
उसको भी अच्छे से एम्पलीफाई किया जा सकता है, क्योंकि कम मात्रा में भी अच्छा गेन यहाँ पर मिल जाता है। तो इसलिए जो है ओप एम्प यहाँ पर साबित हुआ। और इस तरीके से अगर आप प्लस और माइनस 15 वोल्ट में उसको सेट कर देते हैं तो हमारा सिग्नल जो है इसी 15 वोल्ट के अंदर इस तरीके से आपको चलते हुए नज़र आएगा। ये इसकी रिप्रेजेंटिंग है। आउटपुट एक बीच का पॉइंट ले लेगा, 0 पॉइंट, यहाँ पर 0 वोल्ट है, और इसी से ऊपर से निकलते हुए नीचे की तरफ इस तरीके से सिग्नल हमारा चलेगा अगर हम यहाँ पर इनपुट पे कोई भी एसी सिग्नल अप्लाई करते हैं। तो इस तरीके से, और हम कोशिश करते हैं कि हम यहाँ पर कम से कम इनपुट दें, क्योंकि रीज़न ये है कि अगर हम बहुत ज़्यादा वोल्टेज दे देंगे तो यहाँ पर जो है हमारा ओप एम्प जो है सैचुरेट हो जाएगा। सैचुरेट होने का मतलब ये है कि ये जो सिग्नल है ये सीधा 15 वोल्ट डीसी पर चला जाएगा, या फिर -15 वोल्ट डीसी पर चला जाएगा, जिस वजह से जो है हमारे आउटपुट में डीसी निकलेगा और कोई भी एसी सिग्नल नहीं मिल पाएगा। तो उस केस में हमारा जो एम्पलीफायर है वो सक्सेस नहीं होगा। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि उसको इस रीजन के अंदर चलाएं ताकि जो है हमें आउटपुट सिग्नल प्रॉपर मिले, वो कटे ना। अगर जैसे कि आपने देखा होगा बहुत केस में जब हम अपने एम्पलीफायर का साउंड खोल देते हैं तो हमारा जो है आवाज़ फटने लगता है। उसका रीज़न ये है कि ये जो सिग्नल्स आप देख रहे हैं ये एम्पलीफाइड सिग्नल है, ये जो है इस बायस्ड पॉइंट तक पहुंच जाते हैं। ये जो आपका वोल्टेज है 15 वोल्ट दिख रहा है आप, ये जो बॉर्डर है यहाँ तक पहुंच जाते हैं और कटने लगते हैं, ऊपरी हिस्सा इनका कटने लगता है। उस केस में जो है यहाँ पर डिस्टॉर्शन आता है और साउंड में जो है आवाज़ फटी फटी सी यहाँ पर लगने लगती है। तो ये कारण होते हैं, इसलिए हम जो है इसको इसी रीजन पर चलाने की कोशिश करते हैं और गेन को कंट्रोल करने का प्रयास करते हैं। हमेशा आप देखना एम्पलीफायर में गेन कंट्रोल करने की बात करी जाएगी, तो वो भी मैं आपको समझाऊंगा आगे। तो यहाँ पर आप देखिए, अब जो है हमारा मेन टॉपिक यहाँ से स्टार्ट होता है कि इन्वर्टिंग एम्पलीफायर जो है यहाँ पर ओप एम्प द्वारा बनाया जाता है। इसके दो कॉन्फ़िगरेशन होते हैं मेन, एक इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग। मतलब क्या कि हम जब भी अपने इनपुट सिग्नल को किसी एक टर्मिनल में, जैसे कि हमने यहाँ पर इन्वर्टिंग टर्मिनल चुन लिया, तो हमारा जो एम्पलीफायर है वो इन्वर्टिंग एम्पलीफायर कहलाएगा। मतलब जब भी हम अपने इनपुट सिग्नल को इन्वर्टिंग टर्मिनल में देंगे हमारा जो एम्पलीफायर है वो इन्वर्टिंग एम्पलीफायर कहलाएगा। अब यहाँ पर कुछ इस तरीके से सर्किट डिज़ाइन हो जाती है। अब ये सर्किट क्यों डिज़ाइन है मैं वो बताता हूँ। देखिए यहाँ से हमारा इनपुट सिग्नल आएगा, ठीक। अब हमने इस टर्मिनल को क्यों ग्राउंड किया, क्योंकि आपको मैंने पहले ही बताया था कि जो इनपुट सिग्नल दिया जाएगा यहाँ पे और इस टर्मिनल पे, तो दोनों का डिफरेंस जो है यहाँ पर आउटपुट में देखने को मिलता है। अब चूंकि मेरा वी इन सिंगल है, ठीक है, और कोई मेरे पास सिग्नल नहीं है और मैं चाहता हूँ कि इसी सिग्नल को मैं एम्पलीफाई करूँ, तो ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि जब मैं यहाँ पे इनपुट सिग्नल दूंगा तो चूंकि मेरा नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे जीरो सिग्नल है, जीरो कुछ नहीं, नेगेटिव मतलब ग्राउंड, तो यहाँ पर मेरा पूरा सिग्नल जो है इन्वर्टिंग इनपुट पर जो सिग्नल है वो एम्पलीफाई होकर दिखेगा। लेकिन इसका जो फेस रहेगा वो यहाँ पर उल्टा रहेगा। रीज़न ये है क्योंकि ये इन्वर्टिंग इनपुट पर अप्लाई किया गया सिग्नल है। और अब जब हम यहाँ पर इनपुट सिग्नल अप्लाई कर रहे हैं तो इसका गेन बहुत ज़्यादा हो सकता है, ये सैचुरेट हो सकता है, सही से चलेगा नहीं। तो इसलिए जो है इसके गेन को कंट्रोल करने के लिए आउटपुट से इनपुट की तरफ एक रजिस्टर लगाया जाता है जिसे हम फीडबैक रजिस्टर बोलते हैं। अब क्या होगा कि यहाँ से जो है आउटपुट की कुछ मात्रा रजिस्टर से कम होगी और वो कम मात्रा यहाँ पर इनपुट पर आएगी, जिस वजह से जो है यहाँ पर कुछ जो भी इन में जो सिग्नल जा रहा है उसमें जो है यहाँ पर कमी आएगी, क्योंकि यहाँ पर जो सिग्नल आ रहा है वो यहाँ पर आने वाले सिग्नल को घटाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, आउटपुट में हमें कम सिग्नल देखने को मिलेगा। तो पहले जो सिग्नल बढ़ रहा था वो यहाँ से कंट्रोल हो जाएगा इस तरीके से। और एक बात ध्यान रखने की है यहाँ पर कि जब भी आप आर एफ की वैल्यू यहाँ पर बढ़ाएंगे, तो चूंकि आर एफ की आप वैल्यू बढ़ाएंगे तो हमारा आउटपुट से इनपुट की तरफ जाने वाला सिग्नल जो है वो कम हो जाएगा यहाँ पर। तो उस वजह से हमारे ओप एम्प का गेन हमेशा बढ़ेगा। और जब आप इस फीडबैक रजिस्टर की वैल्यू कम करेंगे तो आउटपुट से इनपुट की तरफ जाने वाला जो फीडबैक है उसकी वैल्यू बढ़ेगी, जो कि रजिस्टर की वैल्यू कम कर दिया गया है। तो इस वजह से यहाँ पर जो है ज़्यादा से ज़्यादा सिग्नल आएगा और इस इनपुट सिग्नल की मात्रा को कम करने का प्रयास करेगा और इस वजह से गेन हमारा और कम होता जाएगा। मतलब जब भी हम रजिस्टर की वैल्यू बढ़ाएंगे गेन बढ़ेगा, घटाएंगे तो गेन कम होगा। और
आर इनपुट जो आर आई आप देख रहे हैं इसकी वैल्यू जस्ट उल्टी है, मतलब इसका जो काम है जस्ट अपोजिट है। जब भी आप वीन अप्लाई करोगे तो आर इनपुट के केस में जब भी आप आर आई की वैल्यू बढ़ाओगे आपका गेन घटेगा, और आप इसकी वैल्यू कम करोगे गेन बढ़ेगा। इस तरीके से यहाँ पर जो है इसका काम होता है। इस तरीके से हमारा इन्वर्टिंग एम्पलीफायर यहाँ पर काम करता है। और मैं और चीज़ें आपको बताऊँगा, इसलिए जो है इसका जो क्लोज लूप गेन है वो माइनस आर एफ अपॉन आर आई रहता है, मतलब इस तरीके से ये काम करता है। तो बेसिकली आप जब इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में जो है अपना इस तरीके से सिग्नल देते हैं, आप देखेंगे ये इस तरीके से है। अब यहाँ पर आउटर फेस की मैं बात कर रहा था, तो इस तरीके से आपका सिग्नल उल्टा हो जाता है क्योंकि आपने इन्वर्टिंग इनपुट पर अपना सिग्नल अप्लाई किया है। और एक बेसिक एग्जांपल ले लेते हैं, अगर आपने यहाँ पर 1 वोल्ट का सिग्नल दिया इस तरीके से, और आपका जो R1 है 1 किलो ओम है, और आपका फीडबैक रजिस्टर की वैल्यू 2 किलो ओम है, तो आपको आउटपुट में जो है यहाँ पर 2 वोल्ट्स मिलेंगे इस फार्मूला के की वजह से। ठीक है, यहाँ पर जो फार्मूला बनाया गया है माइनस आर एफ अपॉन R1, तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर 2 वोल्ट्स मिलेंगे। देखिए फेस चेंज होने से आपको एम्पलीफायर में कोई दिक्कत नहीं आती है, फेस चेंज होने से स्पीकर पे साउंड का कोई भी अंतर नहीं दिखाई देता है। इसलिए आप ये मत समझिए कि आपका फेस पलट गया तो आपका जो यहाँ पर सिग्नल है वो अलग हो गया। देखिए सिग्नल का डिज़ाइन सेम है, सिग्नल कटा फटा नहीं है यहाँ पर। अगर आपने प्रॉपर गेन कंट्रोल किया है तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं आने वाली, इस बात से आप निश्चिंत रहिए। और इस बात का कोई कन्फ्यूज़न भी आपके दिमाग में नहीं होना चाहिए। तो बेसिकली यहाँ पर अब बात करते हैं नेक्स्ट जो कॉन्फ़िगरेशन है वो है नॉन इन्वर्टिंग ओपैम का। यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग ओपैम इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि हमने इनपुट जो है प्लस टर्मिनल में यहाँ पर इसके अप्लाई किया गया है, जिसे नॉन इन्वर्टिंग इनपुट बोला जाता है। ठीक है, और यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पर सर्किट हो जाएगा, आपका फीडबैक रजिस्टर लगा दिया गया है, साथ में जो है R1 एक यूज़ किया गया है जिसे हम ग्राउंड कर देते हैं इन्वर्टिंग इनपुट के साथ ऐड करके, जोड़ करके। तो इसका वर्किंग कैसे काम करता है, तो फर्स्टली यहाँ पर आपने कोई इनपुट सिग्नल अप्लाई किया गया वीन पर, और वीन से इनपुट सिग्नल हमारा एम्पलीफाई हुआ, और आउटपुट से इनपुट की तरफ एक फीडबैक रजिस्टर लगाया गया है। चूँकि यहाँ पर फीडबैक रजिस्टर लगाया गया है तो आउटपुट से इनपुट की तरफ कुछ मात्रा सिग्नल की जाएगी, और चूँकि यहाँ पर पहले तो जो आउटपुट यहाँ पर इनपुट जो है प्रेजेंट नहीं था, लेकिन फीडबैक के चलते यहाँ पर इनपुट आएगा, और प्लस पे जो मात्रा सिग्नल की है और माइनस पे जो मात्रा है उनका डिफरेंस जो है यहाँ पर कैलकुलेट होगा, और आउटपुट पर एक कंट्रोल्ड आउटपुट निकलेगा। अब जब भी आप आर एफ की वैल्यू जो है यहाँ पर बढ़ाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है आउटपुट से इनपुट की तरफ सिग्नल कम जाएगा और इसका गेन बढ़ेगा। और जब भी आप आर एफ की वैल्यू घटाएंगे गेन घटेगा, लेकिन इसके साथ फिर वहीं पे उल्टा केस हो जाता है, क्योंकि जब इसकी वैल्यू आप बढ़ाएंगे तो ग्राउंड से जो है इस सिग्नल की जो डिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस है वो यहाँ पर ज़्यादा होगी, और यहाँ पर सिग्नल उतना ही आएगा और हमारा जो गेन है वो घटेगा। लेकिन आप इसकी वैल्यू कम करते जाएंगे तो यहाँ पर गेन जो है बढ़ेगा। जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ आपको, जैसे कि आपने यहाँ पर आपका सिग्नल आया, आपका सिग्नल इस पे गया यहाँ से R2 RF से और यहाँ पर आया। अब जब आप RF की वैल्यू यहाँ पर बढ़ा रहे हैं तो सिग्नल कम जा रहा है, कम जा रहा है तो आउटपुट पर गेन बढ़ रहा है। अब जब आप RF की वैल्यू घटा रहे हैं तो सिग्नल ज़्यादा जा रहा है, और सिग्नल ज़्यादा जा रहा है तो यहाँ पर गेन जो है वो घट रहा है। इस तरीके से यहाँ पर होगा। लेकिन इस R1 के केस में क्या होगा कि जो भी यहाँ पर सिग्नल की मात्रा है, अगर आप रजिस्टर की वैल्यू कम करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर कम सिग्नल जाएगा और गेन बढ़ेगा। लेकिन आप जब इस रजिस्टर की वैल्यू को जो है बढ़ा देते हैं तो यहाँ पर सिग्नल की मात्रा तो बढ़े रहेगी, ज़्यादा ही रहेगी, क्योंकि ये ग्राउंड नहीं हो रही है। अब जब ज़्यादा रहेगी तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है गेन कम होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर R1 अपोजिट तरीके से काम करता है। ये इसके बेसिक यहाँ पर फंडे होते हैं, इस तरीके से ये चीज़ें चलती हैं। और आप देखिए इस जो नॉन इन्वर्टिंग ऑप एम्प है इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये रहता है कि आपका जो सिग्नल है वो सेम फेज़ में रहता है। आप देखिए तो जनरली आप देखेंगे होम थिएटर में भी आपका सेम फेज़ में जो है यहाँ पर सिग्नल इस्तेमाल किया गया है। 20-30 को ऑपरेट कराने के लिए TDA 2030 जो IC होती है उसको ऑपरेट कराने के लिए यहाँ पर जनरली
नॉन इन्वर्टिंग इनपुट का इस्तेमाल किया जाता है। और वहाँ पर मैं जो है आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा सर्किटरी एक्सप्लेन करूँगा, उसका भी मैंने सर्किट डिज़ाइन कर लिया और सारा वर्किंग आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो आप जो है मेरे चैनल को ट्यून करते रहिए, तो वहाँ से जो है आपको मैं सारा एक्सप्लेन कर दूँगा। आपको ज़रूर जल्दी से जल्दी यहाँ पर वीडियो मिलेगी। नेक्स्ट जो आता है ओप एम्प इज़ अ बफर और वोल्टेज फॉलोअर। तो बेसिकली इसका काम क्या है, देखिए जब भी वीन आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे, चूंकि मेरा आउटपुट जो है इनपुट इन्वर्टिंग इनपुट से शॉर्ट है, यहाँ पर सीधे उठा के आपको आउटपुट पिन को जो है इन्वर्टिंग इनपुट से शॉर्ट कर देना है। और इसका जो है मतलब ऐसे निकलेगा, जब भी आपने वीन पर जो सिग्नल अप्लाई किया वो एम्पलीफाई होगा, और एम्पलीफाइड सिग्नल का जो भी मात्रा है वो यहाँ पर आपके इन्वर्टिंग इनपुट पर चला जाएगा। तो उस वजह से जो भी एम्पलीफाई आपने किया वो कैंसिल हो आउट हो जाएगा, उसका जो ये गेन है वो ख़त्म हो जाएगा, गेन जीरो हो जाएगा इस वजह से। अब गेन जो है एकदम वन हो गया यहाँ पर। तो जो भी इनपुट सिग्नल है उस पर आप वन वन मल्टीप्लाई करेंगे तो आउटपुट में भी आपको वही सेम सिग्नल देखने को मिलेगा। इसका सबसे एडवांटेज बात ये रहता है कि आप इसका इस्तेमाल करके आप नंबर ऑफ़ एम्पलीफायर्स चला सकते हैं एक ही सिग्नल का इस्तेमाल करके। देखिए यहाँ पर मैंने एक इनपुट सिग्नल दिया और मैंने दो बफर बना लिए अपने, और यहाँ पर मैंने इनपुट सिग्नल दिया, आउटपुट को नॉन इन्वर्टिंग इनपुट से शॉर्ट कर दिया, सेम केस है सेम सर्किट है, और आप हमने दो एम्पलीफायर यहाँ पर लगा दिए। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आपका सिग्नल जो है, आप जब ज़्यादा से ज़्यादा एम्पलीफायर एक ही सिग्नल पे देते हैं, जैसे चलाना है आपको, तो यहाँ पर आपका इनपुट सिग्नल वीक हो जाता है, और वीक होने की वजह से एम्पलीफायर भी आपके कम आउटपुट निकालते हैं या बेकार आउटपुट निकालने लगेंगे। उस केस में आप इस बफर का यूज़ करके नंबर ऑफ़ एम्पलीफायर चला सकते हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ़ एम्पलीफायर चला सकते हैं जितने चलाने हैं आपको, और आपका इनपुट सिग्नल कभी वीक नहीं होगा इस बफर सर्किट के चलते। तो ये इसका सबसे अच्छा बेनिफिट यहाँ पर हो जाता है। अब बात करते हैं हाउ टू ऑपरेट ओप एम्प इन अ सिंगल सप्लाई। देखिए सिंगल सप्लाई के लिए आपको क्या करना है, देखिए मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि हमारा जो ओप एम्प होता है वो +15 वोल्ट और -15 वोल्ट पे चलता है, और बीच में जीरो को लेके चलता है, ठीक है। उसी के ऊपर नीचे यहाँ पर सिग्नल हमारा एम्पलीफाई होता है। तो जस्ट क्या करना रहता है यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर हम VDC दे देंगे, मतलब 12 वोल्ट अगर हमने दिया तो हम R1 को 6 किलो ओम कर लेंगे, R2 को भी 6 किलो ओम कर लेंगे। ये हमारा वोल्टेज डिवाइडर रूल होता है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हमारा यहाँ पर 6 वोल्ट आ गया, यहाँ पर ग्राउंड आ गया, तो होगा क्या कि इसी 6 वोल्ट के नीचे और ऊपर जो है ये यहाँ पर चलेगा, और हमारा जो सिग्नल है वो प्रॉपर एम्पलीफाई हो जाएगा। और यहाँ पर जो है कैपेसिटर इसलिए लगाए गए हैं ताकि जो है हमारा इनपुट सिग्नल प्रभावित ना हो। देखिए यहाँ पर एक C1 लगाया गया है ताकि वो DC फ्रिक्वेंसीज़ को इधर उधर ना जाने दें। यहाँ पर R3 अपने हिसाब से आप गेन के हिसाब से ले सकते हैं, और R4 और RF हमारे फीडबैक रजिस्टर हैं। और सेकंड जो है, जब चूँकि यहाँ पर इनपुट सिग्नल पर भी DC यहाँ पर मौजूद है, तो एम्पलीफाइड फॉर्म में भी DC आपकी निकलेगी, और उसको जो है यहाँ पर फ़िल्टर करने के लिए जो है यहाँ पर कैपेसिटर का इस्तेमाल किया गया है, ताकि DC फ्रिक्वेंसीज़ जो है इससे पास ना हो, चूँकि लो फ्रिक्वेंसीज़ DC फ्रिक्वेंसीज़ कहलाती हैं, और कैपेसिटर हमारा ओनली हाई फ्रिक्वेंसी पास करता है, ऑडियो सिग्नल पास करता है। तो उस केस में लोड पर कभी भी जो है लो फ्रीक्वेंसी या DC सिग्नल नहीं जाएगा। ये लोड जो है आपका स्पीकर या एम्पलीफायर कुछ भी हो सकता है। और RF यहाँ पर लगा हुआ है, RI सेम जो है यहाँ पर हमारा नॉन इन्वर्टिंग कॉन्फ़िगरेशन पे यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है आप किसी भी ओप एम्प को DC में ऑपरेट कर सकते हैं, DC वोल्टेज में ऑपरेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं आखिरी सर्किट के बारे में, ओप एम्प से जुड़ी हुई जो ये सर्किट है। और भी सर्किटरी हैं लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने वहाँ पर एक्सप्लेन नहीं किया है। तो बेसिकली बात करते हैं यहाँ पर कि हमें अगर एक सिग्नल मिक्सर भी बनाना है तो हम ओप एम्प की मदद से आराम से बना सकते हैं। आपको क्या करना है, कोई भी दिक्कत नहीं है, आप एक इन्वर्टिंग ओप एम्प ले लो। हमने इन्वर्टिंग ओप एम्प का यहाँ सर्किट ले लिया, और तीनों जो है हमारे इनपुट्स हैं, तीनों मल्टीपल इनपुट्स है, वोकल्स है, गिटार है, ड्रम है, जो जहाँ से इनपुट आ रहा है, और ये हमारे वेरिएबल रजिस्टर है। वेरिएबल रजिस्टर मतलब हमारा पोटेंशियोमीटर, जिसको हम घुमा के इसका वॉल्यूम जो है आवाज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ से एक कैपेसिटर लगाया गया है ताकि हाई फ्रीक्वेंसी इसको पास कर ले, और यहाँ पर जो है आपका रजिस्टर लगाया गया है ताकि जो है हमारा गेन कंट्रोल हो, जो कि R1 का काम करता है। यहाँ पर RF लगाया गया है एक वेरिएबल रजिस्टर, ताकि हम अपने गेन को भी कम या ज़्यादा कर सकें। इस तरीके से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ में आप जो है बफर को भी गेन के साथ बना सकते हैं, अगर आप उसके जो फीडबैक एरिया है वहाँ पर शॉर्ट ना करके एक RF लगा दें, फीडबैक रजिस्टर लगा दें।
तो इस तरीके से हमारा जो है इनपुट यहाँ पर आ जाता है नॉर्मली, और यहाँ पर आउटपुट हमें मिल जाता है। जैसा हम गेन खोलेंगे हमारा तो गेन ज़्यादा बढ़ेगा, और कम करेंगे तो गेन हमारा कंट्रोल हो जाएगा, और बाकी नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल को यहाँ पर ग्राउंड कर दिया गया। तो बेसिकली इस तरीके से हमारा जो है एक ऑडियो सिग्नल मिक्सर ओप एम्प के द्वारा बनाया जा सकता है। तो मैं और भी सर्किट आपको एक्सप्लेन कर दूंगा अगर आपने कमेंट किया कि आपको और भी सर्किट ओप एम्प से समझने हैं, और साथ ही जो है मैं आपको होम थिएटर का सर्किट भी समझाऊंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस।